भारत में आए रोज नित नए किस्से सुनने में आते हैं। इसी तरह भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश में वक्त बेटे ने खराटे लेने पर बाप को कत्ल कर दिया। राम का बड़ा बेटा नवीन अपने बाप की रात को सोते वक्त खराटे लेने की आदत से बहुत परेशान था और इसे नींद खराब होने की शिकायत थी। गुज़िश्ता रात के वक्त अपने 65 साला बाप को सोते हुए लोहे की सलाख के वारों से जख्मी कर दिया, जिससे अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन रास्ते में वो जख्मों की ताब ना लाते हुए चल बसा। मकामी पुलिस ने नवीन के छोटे भाई मनोज की शिकायत पर इसके खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया है। इलाका एसएचओ का कहना है कि इब्तिदाई तहकीकात से मालूम हुआ है कि नवीन पहले भी अपने बाप को सोते हुए खराटे लेने की वजह से तशद्दुद और बदसलूकी का निशाना बनाता रहा है। अलिशबा समीर, C1 10 न्यूज़। C110 न्यूज़, खबर की असल खबर।